फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मॉम्स लव। दोस्तों, छोटे बच्चे का इम्यूनिटी सिस्टम जो है थोड़ा सा वीक होता है और इसको डेवलप होने में कुछ समय लग जाता है। तो इस दौरान जो है हमें इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे को किसी भी तरह का इन्फेक्शन ना हो, कोल्ड ना हो। खासकर अगर घर में कोई ऐसा है जिसको कोल्ड हो गया है, जिसको ज़ुकाम हो गया है, तो ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि हम अपने छोटे बच्चों को इस इन्फेक्शन को फैलने से बचाएं। बहुत बार ऐसा होता है कि क्योंकि घर में जो है हेल्प कम होने के कारण जो है जिस व्यक्ति को कोल्ड या इन्फेक्शन हो उसे भी बच्चे के पास जाना पड़ता है, क्योंकि कभी कभी ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता है कि माँ जो है अकेले बच्चे का ख्याल रखे, या अगर माँ को ही सर्दी ज़ुकाम हो गया है तो फिर तो मुश्किल ही है, क्योंकि माँ जो है बच्चे को छोड़ नहीं सकती है फीड कराने के लिए या डायपर चेंज करने के लिए, या किसी भी बच्चा रो रहा है उसको उठाने के लिए, सब चीज़ों के लिए माँ का बच्चे के पास जाना ज़रूरी हो जाता है। तो हम बिल्कुल भी ऐसा अवॉइड नहीं कर सकते हैं कि अरे हमें कोल्ड है तो हम जो है बच्चे के पास नहीं जाएंगे, ऐसा हम नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपको एक छोटे सा बहुत ही सिंपल सा जो एक टिप है वो दूंगी, जो आप फॉलो कर सकते हैं। इन केस आपको लग रहा है कि आपको कोल्ड होने वाला है या आपको कोल्ड हो चुका है, तो आप एक छोटी सी चीज़ का पे ध्यान दे सकते हैं। इससे जो है एटलीस्ट बच्चे को इन्फेक्शन नहीं होगा। दवा वगैरह तो आप कर ही रहे होंगे या जो भी आपने डॉक्टर से बात की होगी, लेकिन एक छोटा सा प्रिकॉशन जो है आप घर पे खुद से ही ले सकते हैं, और ऐसा करने से जो है इन्फेक्शन फैलने के बच्चे में बहुत चांसेस। वो सिंपल सी चीज़ जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ जिसका आप यूज़ करके बच्चों में सर्दी ज़ुकाम या इन्फेक्शन फैलने से रोक सकते हैं, वो है ये सिंपल सा दिखने वाला मास्क। जी हाँ, ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, बहुत छोटी सी चीज़ है, पर बहुत काम की चीज़ है। क्योंकि इन्फेक्शन, सर्दी ज़ुकाम वगैरह हवा के थ्रू फैलता है, तो इसलिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि हम जो है जो एयर हम एक्सेल कर रहे हैं उसको हम जो है लिमिटेड रखें, बच्चों तक ना पहुंचने दें। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जब आप बच्चे को अटेंड कर रहे हो, बच्चे के पास जा रहे हो, तो आप ये मास्क ज़रूर पहने रहिए। आप जो है 2 मास्क ऐसे लेके इसको डबल मास्क जैसा बना के फिर उसको पहन। जब हम खुद घर से बाहर जाते हैं तो प्रदूषित हवा इनहेल करने से बचने के लिए हम मास्क पहनते हैं। तो ये सिंपल सा लॉजिक आप अपने घर में भी अप्लाई करिए। आप जो एयर एक्सहेल कर रहे हैं, स्पेशली जब आपको कोल्ड या इन्फेक्शन है किसी तरह का, तो आप जो है उसको रोकने के लिए अपने बच्चे को ये इन्फेक्टेड हवा इनहेल करने के लिए रोकने से आप जो है ये मास्क पहन सकते हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का एक छोटा सा वीडियो। बहुत ही सिंपल सी बात मैंने आपको बताई है, पर मेरी मेरी बात मानिए, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है, और शायद सबको ये चीज़ नहीं पता रहती है। तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और ऐसे ही बहुत ही इम्पॉर्टेंट और ज़रूरी टिप्स के साथ मैं जल्दी ही दूसरी वीडियो में आती हूँ। तो तब तक के लिए बाय बाय, और प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। बाय बाय।